Welcome back, sir. All systems for gaming will be prepared in a few minutes. For now, feel free to grab a cup of coffee and have a good day. हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल इन टेक प्रतीक। जैसे दोस्तों अभी आप लोगों ने सुना जारविस की वॉइस में खुद को वो इंट्रोड्यूस कर रहा था, आपके कंप्यूटर को इंट्रोड्यूस कर रहा था। अगर आप भी चाहते हैं ऐसे ही बूटिंग अप टाइम जैसे कंप्यूटर बूट होता तो आपको ये रिंगटोन सुनाया दे, तो आप अपने पीसी लैपटॉप में ये सेटिंग को कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ, अगर आप इसे करना चाहते हैं तो वीडियो में आगे बने रहे। आगे हम लोग कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। आगे हम लोग आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। अब मैं आपको आगे का बताता हूँ कि आपको कैसे करना है, आप कैसे सेट कर सकते हैं। जब कंप्यूटर बूटिंग अप होगा तो अपना नाम सेट कर सकते हैं, या जो मैं जारविस का रखा हूँ वो आप सेट कर सकते हैं, या जो भी आपका मन करे वो आप सेट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको चल के दिखाता हूँ माई कंप्यूटर में कि आपको किस किस चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक फोल्डर बना के रखा है जारविस, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको 3 चीज़ का कंपलसरी एकदम ज़रूरत पड़ेगा ही पड़ेगा दोस्तों। सबसे पहले स्टार्टअप साउंड है, जो कि ये चेंज करने में आपको हेल्प करेगा, और ये जारविस की वॉइस है जो आप लगाने वाले हैं, और ये आयरन मैन की बोले वॉलपेपर है पीछे में। ये तीनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बैकग्राउंड लगा लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम अपना वॉलपेपर चेंज करते हैं। यहाँ पर जाएंगे, इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सबसे पहले हम लोग यहाँ पे इसको वॉलपेपर में सेट कर देंगे। वॉलपेपर जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, वॉलपेपर सेट हो चुका होगा। यहाँ पे वॉलपेपर सेट हो चुका है दोस्तों। और इसके बाद हम लोग इसका आगे नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर इस ऐप का जरूरत पड़ेगा आपको, तो इस ऐप को लिंक से इंस्टॉल कर लेना। चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। इसको आपको यस कर देना है। यस करने के बाद यहाँ पे प्ले होगा, तो ये आपको दिखाएगा कि अभी जो भी इसका बाय डिफॉल्ट होगा वो आपको दिखेगा दोस्तों कि कंप्यूटर में क्या लगा हुआ। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि बाय डिफॉल्ट क्या लगा हुआ, या आपके कंप्यूटर में जो भी बाय डिफॉल्ट लगा हुआ होगा यहाँ से आपको दिखेगा। तो चलिए मैं प्ले करता हूँ। सॉरी। तो जैसा है दोस्तों, देखा आपने यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो भी विंडो 11 विंडो 10 का रिंगटोन सेट है, तो उसको यहाँ से आप रिप्लेस करेंगे। रिप्लेस पे जाने के बाद जहाँ पे भी आपने रखा होगा आपको यहाँ पे सर्च करना है या ढूंढना है कहाँ पे आपने रखना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ दिस पीसी पे चले जाता हूँ। दिस पीसी पे जाने के बाद मैं यहाँ पे लोकल सी डिस्क में चले जाऊँगा। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे नहीं, बैक आते पहले डी में चले जाऊँगा। डी में जाने के बाद यहाँ पे जो कि आपको दिख रहा होगा जारविस का एक फोल्डर, यहाँ पे चल जाएंगे और यहाँ से इसके वॉइस को हम ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद यहाँ से लगा देंगे। अब आप देख सकते हैं ये चेंज हो चुका है। तो जब तक ये लोडिंग हो रहा है दोस्तों, तब तक के लिए आप मेरे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए मैं आपको प्ले कर दूँ। जैसा कि आप सुन रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे प्ले हो रहा है, ये आपका सेट हो चुका है। अब जैसे देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे, तो जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे सेट हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मैं आपको एक बार इसको रिस्टार्ट करके दिखाता हूँ। और हाँ दोस्तों, एक बात का आपको ध्यान रखना कि ये तीनों फाइल एक ही फोल्डर में रहना, आपको ये तीनों एक ही फोल्डर में सेट करके रखना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे बाहर आ जाते हैं, इससे बैक आ जाते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा इसका प्रोसेस। अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मैं इसको एक बार रिस्टार्ट करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको रीस्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको रिस्टार्ट कर दिया। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दे दोस्तों। यहाँ पे रिस्टार्ट हो रहा है, तब तक के लिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसे दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं ये रिस्टार्ट हो चुका है और अपना इंट्रोड्यूस भी देने लगा जारविस की वॉइस में। तो बार बार मुझे दोस्तों बीच में इसलिए बोलना पड़ रहा है क्योंकि जिसका ओरिजिनल ये वॉइस होगा वो कॉपीराइट ना दे दे। तो चलिए आप लोग भी सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को।
तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।